आज का मेरा वीडियो शुरुआत होता है सुबह सुबह ब्रश करने से, क्योंकि मैंने 2 दिन से कोई भी वीडियो नहीं बनाया। तो आज मौसम अच्छा है तो इसलिए वीडियो शुरुआत कर देता हूँ। मुंह हाथ धोने के बाद मैं बैठ जाता हूँ खाने के लिए, क्योंकि मुझे बहुत जोर से भूख लगा था। खाना खाने के बाद मुझे पता चलता है हमारा जो फैन है वो ख़राब हो चुका था, इसलिए मैं इसको रिपेयरिंग करने के लिए बैठ जाता हूँ। उसके बाद 2 घंटे मेहनत करने के बाद मैं हमारे फैन को जो ठीक कर लेता हूँ। उसके बाद मैं फैन को चालू करके बिस्तर पे लेट के आराम से फ़ोन चलाने लगता हूँ। फिर मैं 4 बजे के आसपास गया नहाने के लिए। नहाने के बाद मुझे बहुत जोर से भूख लगा था, इसलिए मैं बैठ जाता हूँ खाने के लिए।